मिष्टी देख लो क्या कर रहे हैं। अरे तुम ये कोल्ड ड्रिंक कैन यहाँ मत फेंको, डस्टबिन में डाल दो। यही फेंकूंगा, मेरी मर्जी, तुम कौन होते हो कहने वाले। लाओ ये कैन मुझे दो, मेरा भैया इससे एक बहुत ही शानदार चीज बनाएगा। पहले वीडियो लाइक करवा, उसके बाद बनाना। अगर तूने इससे कुछ बनाया तो मैं भी लाइक करूंगा। ठीक है, तुम लोग यहीं पर रुको, मैं अभी आता हूँ। पहले इन सभी कैन को काट लेता हूँ। चलो ये ठीक रहेगा। अब इनको घिसकर इनका कलर उतार दूंगा। अब इनको इसकी शेप में कुछ इस तरह से काट लेता हूँ। आज मैं मिष्टी के लिए बहुत ही सुंदर ताज बनाऊंगा, जिसको देखकर मिष्टी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएगी। अब इसको बीच में से काट कर इसको यहाँ पर चिपका देता हूँ और ये तो बनकर तैयार है। ये बटरफ्लाई यहाँ पर लगा देता हूँ। मिष्टी जल्दी इधर आओ, ये रेडी है। वाओ बहुत अच्छा है भैया। अब इसको पहन कर देखो। दोस्तों मैं ताज पहनकर कैसी लग रही हूँ जल्दी कमेंट करो।